हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस, आज आपके लिए लेके आया हूँ हेयर ड्रायर्स, स्मॉल साइज़ में, बड़े साइज़ में। तो वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा, आपको इसकी सबकी अनबॉक्सिंग भी दिखाते हैं और सारे एक एक करके आपको चला के भी दिखाते हैं। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें। वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि मेरी लेटेस्ट आने वाली वीडियोस आप तक जल्दी पहुंच सकें। तो गाइस, हमारे पास ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के हेयर ड्रायर्स हैं। एसेसरीज़ इनकी बहुत अच्छी हैं। इनके साथ डिफ्यूज़र है फ्लफ़ी हेयर्स के लिए, साथ में स्मॉल साइज़ में है। आप पोर्टेबल कहीं भी लेके जा सकते हैं, बैग में रख लें, ट्रैवलिंग में इजीली आप यूज़ कर सकते हैं इसको। तो सब की एक एक करके जो है अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं। गाइस, लेटेस्ट मॉडल हैं, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के। कंपनीज़ रिमिंगटन चाइनीज़ कंपनी है। इसके अलावा आपको फ़िलिप्स में, डोलेंस में मिल जाएंगे हेयर ड्रायर्स। वेस्ट पॉइंट लोकल कंपनी में भी अवेलेबल है। प्राइस भी रिजनेबल है सारी। अगर जिनको प्राइस भाई को चाहिए हो, आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं, मैं आपको प्राइस इसकी बताऊंगा उसी टाइम पे। सबसे पहले हमारे पास रिमिंगटन का जो है हेयर ड्रायर आ गया है। ये देखें, ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का हेयर ड्रायर है। इजीली आप इसको जो है यूज़ करें। 2200 वाट्स पावर है, 80 km इसकी पर आवर स्पीड है और ज़बरदस्त किस्म का ये कलर है, ब्लैक कलर इसका है। वारंटी कार्ड सब कुछ अवेलेबल है इसका। अगला मॉडल भी जो है रिमिंगटन का है, शाइन थेरेपी में 2300 वाट्स पावर के साथ बेहतरीन किस्म का ये हेयर ड्रायर है। इसके साथ आपको दिखाते हैं कि कौन कौन सी एक्सेसरी है हमारे पास। फ्रीजी हेयर्स के लिए ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का हेयर ड्रायर है। नेक्स्ट हमारे पास जो है चाइनीज़ हेयर ड्रायर है 2200 वाट्स पावर के साथ। इसको भी आपको अनबॉक्स करके दिखाते हैं, वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा।
जी गाइस, हमारे पास स्मॉल जो है डॉलेंस का हेयर ड्रायर आ गया है 1500 वॉट्स पावर के साथ। इसको आप इजीली फोल्ड कर सकते हैं और ट्रैवलिंग में यूज़ कर सकते हैं। आपको इसको ऑन करके दिखाते हैं और इसके बॉक्स के अंदर देखते हैं कौन कौन सी चीज़ें हैं हमारे पास। इसी तरह से आगे हमारे पास रिमिंगटन का भी जो है हेयर ड्रायर आ गया है। ये भी कॉम्पैक्ट साइज़ में है, 1800 वॉट्स पावर है इसकी और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का हेयर ड्रायर है। आगे हमारे पास फ़िलिप्स का हेयर ड्रायर है, कॉम्पैक्ट साइज़ में 1200 वाट पावर के साथ, हीट एंड कूल दोनों है ये। इसको भी आपको ऑन करके दिखाते हैं। गाइस, लास्ट में हमारे पास वेस्ट पॉइंट का हेयर ड्रायर है। ये लोकल कंपनी है, 2 इयर्स वारंटी के साथ। इसीलिए आप इसको जो है फोल्ड कर सकते हैं और ज़बरदस्त किस्म की इसकी परफॉर्मेंस है। आपको इसको भी ऑन करके दिखाते हैं।